أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب ارحم الله. قل للذين كفروا ستغلبون وتحشرون إلى جهنم وبئس المهاد. قد كان لكم آية في فئتين التقتا، فئة تقاتل في سبيل الله وأخرى كافرة يرونهم مثليهم رأي العين، والله يؤيد بنصره من يشاء، إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. صدق الله العظيم. محترم بھائیو، دوستو، بزرگو، درس قرآن کا یہ سلسلہ کچھ ہفتوں کے بعد واپس جاری اور ساری ہو رہا ہے. اللہ جل جلالہ وعمن والہ نے قرآن کریم کو اس امت پر نازل ہی اسی لیے کیا ہے کہ یہ امت قرآن کریم کو پڑھے، سمجھے اور اس پر عمل کرے اور اسے دوسروں تک پہنچائے. قرآن کریم صرف دیکھنے کے لیے نازل نہیں ہوا ہے. وہ ہم قرآن کریم دیکھ لیا، اپنے گھروں میں لا کے رکھ دیا اور کبھی کبھار سال میں اٹھا کے پڑھا، اس کے لیے نازل نہیں ہوا ہے. پہلے کے لوگ اتنا تو کرتے تھے کہ کم از کم روزانہ یاسین شریف تو پڑھ لیا کرتے ہیں، لیکن اب تو یاسین شریف پڑھنے میں بھی اتنی کمی واقع ہو گئی ہے کہ صبح صبح اپنی دکان میں دکان کھول کر ایک طرف دکان کی صفائی جاری ہے اور دوسری طرف موبائل میں یا کمپیوٹر میں یاسین شریف بج رہی ہے تاکہ یاسین شریف کی برکتیں مل جائیں. اس طریقے سے کہ قرآن کریم کو کبھی پڑھا نہ جائے، نہ اس کو سمجھنے کی کوشش کی جائے اور نہ ہی اس پر عمل کرنے کی کوئی بات سوچی جائے، اور نہ اس کو پھیلانے کے لیے کوئی محنت کی جائے. صرف موبائل میں اور کمپیوٹر میں قرآن شریف بجا لینے سے قرآن کا کوئی حق ادا نہیں ہوگا اور کوئی برکتیں نہیں ملے گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جس زمانے میں قرآن کریم نازل ہو رہا تھا، اسی وقت سے لے کر آج تک امت میں بہت ساری جگہوں پر، اور انہی جگہوں پر جہاں قرآن کریم نازل ہوا تھا، مکہ المکرمہ اور مدینہ المنورہ، وہاں پر بھی امت کے 1400 سال میں ہر وقت قرآن کریم کے درس کے حلقے لگتے چلے آئے ہیں. مسجد نبوی شریف میں اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مبارک دور میں بھی، اور آپ کے بعد خلفائے راشدین کے زمانے میں، اور اس کے بعد ہر زمانے میں مسجد کے ایک کونے میں قرآن کے درس کا حلقہ لگا ہوا ہے تو دوسرے کونے میں درس حدیث کا حلقہ لگا ہوا ہے. تو کہیں پر کچھ صحابہ بیٹھ کر آپس میں مسائل کے بارے میں مذاکرہ کر رہے ہیں. مسجد اس کے لیے ہے، مسجد صرف نماز پڑھنے کے لیے نہیں ہے کہ مسجد نماز پڑھ لی اور اس کو لاک کر کے رکھ لو. مسجدوں میں پورے پورے دن دین کے مذاکرے اور قرآن اور حدیث کے اور مسائل کے یہ حلقے لگا کرتے تھے اور سب اس میں بیٹھ کر فائدہ اٹھاتے تھے. کوئی اپنے آپ کو اس سے مستغنی نہیں سمجھتا تھا، بھئی یہ اپنے کو ضرورت نہیں ہے، یہ تو دوسرے لوگوں کے لیے. کبھی کوئی ایسا نہیں کیا. ہر بندہ اپنے آپ کو ان حلقوں کا محتاج بناتا تھا، اس لیے کہ خود اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم انہیں اس کی ترغیب دیتے تھے. آپ فرماتے تھے کہ جب تم جنت کے باغوں میں سے گزرو تو خوب چرو. صحابہ سوچ میں پڑ گئے کہ جنت کے باغ اور وہاں جانا ہو اور پھر چرنے کا کیا مطلب. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام پھر فرماتے تھے کہ یہ ذکر کے حلقے، یہ علم کے حلقے، یہ جنت کے باغ ہے، اس میں بیٹھو اور اس میں خوب چرو.
हर जगह पर आज भी मस्जिद नबी शरीफ में, मस्जिद हराम में और उसके अलावा दुनिया भर में बहुत सारी जगह पर कुरान के, हदीस के, मसाइल के हलके लगते हैं, मजलिसें लगती हैं और लोग उससे फ़ायदा हासिल करते हैं। हमारे यहाँ इस मस्जिद में भी कुरान करीम के दर्स का ये सिलसिला कुछ सालों से जारी हुआ है और कुरान करीम की कुछ सूरतों का दर्स यहाँ बैठकर किया गया है। लेकिन हम लोग इसलिए बहुत धीरे धीरे चल रहे हैं इस दर्स के सिलसिले में कि जैसे आज जो आयतें पढ़ी गई है इसमें अल्लाह जल्ले जलालुहु अम्मन वालुहु ने एक बात समझाने के लिए आप अल्लाह जल्ले शानुहु ने जैसे यहाँ फरमाया कुल लिल्लज़ीन कफरू सतुग़लबून व तुहशरून इला जहन्नम व बिस्सल मिहाद, कहे नबी जी आप इन काफिरों से कह दीजिए कल करीब तुम मगलूब हो जाओगे यानी तुम हार जाओगे, वह तो शरून इला जहन्नम और तुम्हें जहन्नम में ले जाया जाएगा, वो भी असल में हाथ और वो बहुत बुरा ठिकाना है। फिर आगे काफिरों के इस हार जाने के मुतालिक इस आयत पे काफिरों की जिस हार का जिक्र किया गया है वो हार कब है इनकी और इससे क्या मुराद है, तो मुफस्सरीन ने ये जिक्र किया है कि इस आयत करीमा में जिस हार का जिक्र है वो दुनिया में हार है, ये काफिरों को अल्लाह जल्ले शानो दुनिया में भी हार दे देंगे और अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के ज़माने में अरब के इलाके की जो सबसे मजबूत ताकत समझी जाती थी कुरैश मक्का की, अल्लाह ने इन सब को मगलूब किया और फतेह मक्का के तौर पर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के लिए पूरे अरब की फतह अता फरमाई। फिर मदीने में जो सबसे ज़्यादा मजबूत समझे जाते थे यहूदी, इन्हें भी अल्लाह ने शिकस्त दी और अल्लाह जल्ले शानहु ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम के साथ मुसलमानों को फतह अता फरमाई। इसी तरह मुफस्सरीन का कहना यह है कि इस आयत से और भी आगे चलकर जिस दौर से हम गुजर रहे हैं इस दौर में भी और उसके बाद आने वाले दौर में भी अल्लाह जल्ले शानहु काफिरों को हार और मगलूब करेंगे, उन्हें हार अता करेंगे और मुसलमानों को इन पर फतह नसीब करेंगे, ये भी मुफस्सरीन ने जिक्र किया। और एक बात यह भी कही गई है कि इसका मतलब रोज़े क़यामत का है कि क़यामत के दिन इनको मगलूब किया जाएगा व तो शरून इला जहन्नम और उन्हें जहन्नम में भेज दिया जाएगा। इसी की तरफ इशारा करते हुए कद कान लकुम आयतुन फी फियतैन इल्तक़ता, इस आयत करीमा में अल्लाह जल्ल शानहु ने गज़वाए बदर की तरफ इशारा किया है। आयत का तर्जमा और मुख्तसर मतलब बता दिया जाए कि गज़वाए बदर में जैसे ये हुआ था, लेकिन गज़वाए बदर क्या है और उसमें क्या हालात पेश आए थे आम तौर से हमारा तबका इससे बेखबर है। हमारे आम तौर से मुसलमान भाई अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की ज़िंदगी और आपकी ज़िंदगी में क्या क्या अहम वाकयात पेश आए और इन वाकयात के अंदर कैसे मुसलमानों को कामयाबी मिली है, क्या इन्होंने किया था जिसकी वजह से काफिरों के बड़े से बड़े मजमे के बावजूद भी इन्हें वो फतह मिली थी जो हर वक्त मुसलमानों को मिला करती थी, ये पता ही नहीं है और न उसके पढ़ने और सीखने का मिजाज है, आम तौर से वह मिजाज नहीं है। सिर्फ छोटे बच्चों को मदरसे में भेजा जाता है, छोटे बच्चों को, वो बच्चे भी 12 साल के 13 साल के हो जाते हैं तो उन्हें उठा लिया जाता है, उसमें भी टारगेट यही होता है कि जल्दी से जल्दी कुरान पूरा कर ले हमारा बच्चा ताकि उसको मदरसे में जो जाता है वो हमें पसंद नहीं है वहाँ से हटा ले, बस यही फिक्र होती है। इनके उस्तादों पर भी यही टॉर्चर होता है कि अभी तक मेरा बच्चा आगे नहीं बढ़ा, मेरा बच्चा अभी तक कायदे में है, मेरा बच्चा अभी तक अम्मे पारे में है, मेरा बच्चा अभी तक 5 हफ्ती में है। इन उस्तादों को बताए क्या पढ़ाना है, किस तरीके से पढ़ाना है, कभी भी स्कूल में जाकर कहा कि 6 महीने से मेरा बच्चा 6 में है अब तक 7 में क्यों नहीं आया, तो सिलेबस के साथ चल रहा है तो क्या मदारिस बगैर सिलेबस के चलेंगे, आधे घंटे के लिए मदरसे में भेजना बच्चों को बस, आधा घंटा जावे सबक लेके वापस आ जाए, कभी भी स्कूलों में इस तरह का रवैया हमारा नहीं होता है। और फिर मदरसे में मजबूरी होती है मदरसे वालों की कि बच्चियां जब
दस बारह साल की हो जाए, बालिग हो जाए, उसके बाद उनके लिए पर्दे के भी मसले होते हैं, पाकी नापाकी के मसले होते हैं, इसलिए हम बच्चियों के लिए ऐसा करते हैं कि बच्चियों को रुखसत कर दो, चाहे उसका कलाम पाक मुकम्मल हुआ ना हुआ, चाहे उसकी पढ़ाई मुकम्मल हुई ना हुई, उसे रवाना कर दिया जाए। आगे की तालीम वो बच्चियाँ अपने घरों पर जाकर या किसी आलिमा से वो हासिल कर लेगी, लेकिन बच्चों के लिए क्या मसला है, लड़कों के लिए क्या मसला है? लेकिन रिवाज ये बना दिया है, बस चल्ली है तुम उसका कुरान पूरा कराओ और उसको वहाँ से हटाओ। इसी का नतीजा है, आप देख लीजिए, इसी का नतीजा है कि हमारे यहाँ मदरसे सालों से चलते हैं, अक्सर लोग हमारे अपने अपने बचपन में कुरान के इस मदरसे में पढ़े हुए हैं, लेकिन जिस उम्र में पढ़े थे उस उम्र में इतना शुऊर और समझ नहीं थी, और वालियों की तरफ से यही बात थी कि जल्दी से कुरान पूरा कराओ और वहाँ से हटाओ, और जो हटाया 12 साल की उम्र में, 13 साल की उम्र में बच्चे को वहाँ से हटाया, तब से लेकर 30-35 साल तक या 40 साल तक, जब तक के वो अपने सारे कामकाज से फारिग हो गया, शादियाँ भी हो गई है, बच्चे भी बड़े हो गए हैं, कारोबार भी सेट हो गया है, उसके बाद उसको ख्याल आता है कि मुझे कुरान शरीफ पढ़ते हुए नहीं आता, तो कहाँ से आएगा? 12 साल की उम्र में वो भी जल्दी जल्दी से ख़त्म करा के छोड़ दिया था, उसको पुख्ता नहीं किया था, उसके बाद से लेकर 15 साल तक तो कुरान की तरफ तवज्जो ही नहीं गई है। लड़कों के लिए और मर्दों के लिए तो कभी भी कुरान की क्लासेस छोड़नी नहीं चाहिए। इसमें किस चीज की शर्म है? अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा बड़ी उम्र में ही कुरान पाक सीखे हैं, बड़ी उम्र में दीन सीखे हैं, और हर जमाने के लोग आज भी हर जगह सीख रहे हैं, हर जगह लोग, इतना है कि भाई ठीक है बड़े हो गए, बच्चे नहीं हैं, तो बच्चों के साथ बच्चों की क्लास में बैठ के नहीं पढ़ सकते, तो कुछ नहीं बड़ों की क्लास में पढ़े। ये तो हमारे यहाँ निजाम कायम हुआ कुछ लोगों की फिक्र और मेहनत के बाद, वरना जहाँ निजाम नहीं है तो वहां अभी तक भी लोग, हाँ इतना एहसास है कि मैं पढ़ते नहीं आता, लेकिन इसके लिए क्या करना, उसका एहसास ही नहीं है। और सिर्फ कुरान पढ़ना ही टारगेट नहीं है, कुरान सिर्फ तिलावत और किरात की किताब नहीं है, कुरान सिर्फ कुरान खानी करने के लिए नहीं है कि भाई कुरान पढ़ लिया और दुआ कर ली बात ख़त्म हो गई। कुरान करीम क्या कह रहा है इसका पैगाम समझने की ज़रूरत है। जिन हालात से हम गुजर रहे हैं और मारे मारे फिर रहे हैं, इस हालात में कुरान क्या कह रहा है? हमारे सारे मुजाकरे सारे बातें, जैसे मस्जिद में आए और मस्जिद से जल्दी बाहर निकल कर खड़े हो गए, आज तो उसने ये किया, आज ये किया, आज पेपर में ये आया था, आज व्हाट्सएप पे ये आया था, आज ये आया था, बस खलास, उसी में आधा घंटा पौना घंटा एक घंटा गुजर जाएगा, लेकिन कुरान करीम के पीछे मेहनत करने में तैयार नहीं है। तो ये आम तौर से हमारा ये मजहब, हमारे बच्चे भी इस्लामी सीरत और इस्लामी तारीख और हिस्ट्री से वाकिफ नहीं है, हमारे बड़े भी वाकिफ नहीं है, इसलिए यहाँ इशारा में आ गया कि गज़वे बदर के अंदर जैसा कि यह हुआ था, लेकिन गज़वे बदर क्या है पता नहीं है। इतना बताया गया एक जंग थी जिसमें मुसलमानों को पता मिली थी, और कैसी जंग, कुरान करीम ने उसके लिए कई आयतें बयान की है मुख्तलिफ जगह पर, और कुरान ने फरमाया यौमुल फुरकान, कि ये हक और बातिल की, हक और बातिल वाज़े हो गया कि ये हक है ये बातिल है, ये उस दिन, ये वो दिन है जिस दिन अल्लाह जल्ल शानू ने हक को गलबा अता किया और सबके सामने वाज़े हो गया कि गज़वे बदर के दिन मुसलमानों को इस तरीके से फतह हासिल हुई है। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम जब हिजरत फरमा कर मक्के से मदीना मुनव्वरा तशरीफ लाए, मक्के के लोगों ने बहुत सताया था, मक्के के लोगों ने आपको और आपके सहाबा को बहुत तंग किया था, इसका बदला लेने का कभी नहीं सोचा, लेकिन मदीने में रहकर भी तो चैन से नहीं जीने दिया जाता था। मक्के में रहकर वो लोग, यहाँ मदीने में रहने वाले अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा को परेशान करना अब भी शुरू था, अब भी जाकर कबीले वालों को परेशान किया जाता था कि कोई खबरदार, कोई इनकी बात नहीं मानेगा, जो इनकी बात मानेगा वो हम कुरैश से लड़ाई और झगड़ा मोल लेगा और हमसे दुश्मनी बड़ी मुश्किल पड़ने वाली है। वहां रहकर भी इन्हें चैन से नहीं दिया जाता था।
उम्रे के लिए अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आने के लिए चाहा तो उसके लिए उन्होंने रोका। दो तीन मरतबा गज़वे बदर से पहले भी ऐसे वाकयात पेश आ गए कि इसमें इन लोगों ने हमला किया और डिफेंस के अंदर जाकर हमला करना पड़ा, या इनके किसी शरारत को रोकने के लिए अल्लाह के हबीब सासन को चंद साहबा को, 60 साहबा को, 100 साहबा को, 200 साहबा को भेजना पड़ा। तब अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह जल्ल शानहु की तरफ से ये बात बतलाई गई, इल्हाम किया गया कि अगर मक्के के इन लोगों की शरारतों से बचना है तो इनको किसी तरह से फाइनेंशियली तौर पर कमज़ोर किया जाए, फाइनेंशियली तौर पर कमज़ोर किया जाए। यही चाल हमारे साथ चली जा रही है, हम लोगों को यहाँ इस मुल्क में फाइनेंशियली तौर पर कमज़ोर करने के लिए मुख्तलिफ किस्म की तदबीरें की जाती हैं, और हम हैं कि हम अपने उसी ख्वाब गफलत में सोए हुए हैं कि हमें कमज़ोर करने की तो तरतीबें बन रही है लेकिन हम ना ईमानी एतबार से ताकतवर बनने का सोच रहे हैं, ना फाइनेंशियली मजबूत बनने के हमारे कोई प्लान है। बस वही उसी तरतीब से सुबह जाओ शाम को आओ और सो जाओ, सुबह फजर के बाद भी सो जाओ 10 बजे तक, 10 बजे कारोबार शुरू करो, शाम को देर तक जागते रहो। अरे अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनियावी एतबार से और माली एतबार से तरक्की हासिल करने के भी कितने प्लान बतलाए। तो मुसलमान हर जमाने में हासिल कर सकता है। खैर, तो अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सोचा कि इन्हें फाइनेंशियली तौर पर कमज़ोर किया जाए। उन्हीं ज़माने में एक काफ़िला मक्के के लोगों का तिजारती काफ़िला मुल्क शाम गया। उन लोगों की तिजारत आम तौर से मुल्क शाम से जुड़ी हुई थी, लेकिन ये काफ़िला ऐसा था कि इसमें जो मेन मेन लोग थे मक्के के, सरदार किस्म के लोग, ये लोग उसमें शामिल थे। जो सरदार नहीं जा सके थे इस काफ़िले में, इन्होंने अपना माल लगाया था इस काफिले में पार्टनरशिप पर, जिसको हम स्लीपिंग पार्टनरशिप कहते हैं, उसी तर्ज पर कि हमारा माल लेकर जाओ, मेहनत करो और इस मेहनत करने पर तुम्हें नफे का इतना हिस्सा मिलेगा। तो ये काफिला जो है, ऐसा समझो कि पूरे मक्के की मईशत और पूरे मक्के की इकोनॉमी में बहुत बड़ा रोल अदा करने वाला था। और अबू सुफियान इस काफिले के सरदार बनकर, जो बहुत बड़े ताजिर भी थे, बड़े सरदार भी थे और बड़े समझदार भी थे, ये इस काफ़िले को अमीर बनकर और इस काफ़िले के सरदार बनकर इसे लेकर चले थे मुल्क शाम तिजारत के लिए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि मक्के का बहुत सारा माल इस तरीके से मुल्क शाम जा रहा है, तो आपने जाते हुए इस काफ़िले को रोकना चाहा था, लेकिन उस वक़्त कोई तरतीब न बन सकी उसको रोकने की और काफिला निकल गया। इसलिए कि मक्के से मुल्क शाम जाने का रास्ता वहीं मदीने के आसपास से ही गुजरता था। अभी भी मदीने से आगे चलो, चलते चलो यहाँ तक के तबूक आता है, और तबूक के बाद ही मुल्क शाम शुरू हो जाता है। जॉर्डन और सीरिया वो सब वहीं से शुरू हो जाता है। बाय रोड जाने के रास्ते अभी भी मौजूद है। खैर, तो ये जाते हुए तो उस काफिले को रोका ना जा सका, लेकिन वापसी में अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गात में लगे हुए थे कि कब ये काफिला यहाँ से गुजरेगा, आप इसकी तहकीक करवाते थे। ज़माना उस वक़्त इतना तेज़ कम्युनिकेशन का नहीं था, लेकिन उसके बावजूद भी अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस धीमे कम्युनिकेशन के ज़माने में भी सारी चीज़ों का पूरा ध्यान रखते थे। हम लोगों के पास वसाइल है, हम लोगों के पास ये टेक्नोलॉजीज हैं, लेकिन इसको हम सिवाय गुनाह के काम में या सिवाय वक्त बर्बाद करने के काम में और किसी चीज़ में इस्तेमाल नहीं करते। जो हमारे दुश्मन कहे जाते हैं वो इन्हीं चीज़ों को इस्तेमाल कर करके इसी को हमारे खिलाफ हथियार बनाते हैं, और हम इन्हीं चीज़ों में फंस के रह गए। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पता लगाया कि अबू सुफियान का काफिला बहुत सारा माल लेकर और बहुत सारा नफा लेकर वहाँ से लौट रहा है। आपने अपने सहाबा को जमा किया कि हमें इस काफिले को रोकना है, इसको रोकना है और इसका माल ले लेना है, और अल्लाह की तरफ से माल हमारे लिए गनीमत के तौर पर हलाल होगा,
इसके ज़रिए से हमारी मईशती कमज़ोरी, इकोनॉमिकल हमारी जो कमज़ोरी है वो ख़त्म होगी और मक्के वालों की कमज़ोर होगी, जिसकी वजह से उनके अंदर जो चर्बी चढ़ी हुई है मुसलमानों को सताने की वो कम हो जाएगी। आपने कुछ लोगों को इस काफ़िले के हालात और ये काफिला कब गुजरेगा, कहाँ से गुजरेगा, ये सब चेक करने के लिए भेज दिया था और यहाँ सहाबा को तैयार किया कि चलो काफिले को रोकना है। लगे हाथों जितने लोग तैयार हुए उन लोगों को आप जमा करके लेकर चले। रमज़ान का महीना है और आप अलैहिस्सलाम अपने सहाबा को लेकर चले चले और आप रास्ते में एक मकाम पर एक मील का फासला और उस जगह कुछ नाम था वो, उस जगह पर आप रुके और रुक कर आपने कितने लोग आए हैं, कौन कौन से लोग आए हैं आपने तहकीक की। इसमें बच्चे भी अपने जज्बात के साथ आ गए थे, हम भी जाएंगे। बहुत सारे बच्चे आए हुए थे जो 13, 14 साल, 12 साल के थे। इन लोगों को अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहाँ से रवाना किया कि वह तुम्हारा काम नहीं है। इसमें एक बच्चा जो 14-15 साल का था वो तो रो पड़ा कि नहीं मुझे तो आना ही आना है। फिर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कबूल कर लिया, उसे ले लिया। फिर आपने वहीं से मक्कतुल मुकर मदीने में, सारे लोग जाएंगे तो मदीने में रहकर वहाँ के काम कौन संभालेगा। अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को मदीने का नाइब और अमीर मुकर्रर किया और आप वहाँ से आगे चले। इस लश्कर में आपने वहाँ तादाद ली तो वो तादाद कोई 313 थी, 313 की तादाद। उस वक़्त अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नेक फाली भी ली कि जैसे तालूत के लश्कर में जो जालूत के मुकाबले के लिए चला था बनी इसराइल के कौम में, तो तालूत के लश्कर में भी 313 आदमी बचे हुए थे, अल्लाह ने इनको फतह इनायत फरमाई थी। जैसा कि हम दूसरे पारे के आखिरी रुकू के दर्स में उन्हें सुन चुके हैं, तो यहाँ भी 313 साथी अल्लाह जल्ल शानु इन्हें फतह नसीब फरमाएंगे। इस नेक फाली लेते हुए आप आगे बढ़े और इस 313 के अंदर एक बड़े सहाबी, बड़े दर्जे के सहाबी हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु शरीक नहीं हो सके थे। हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शरीक न होने की वजह अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म था। इनकी अहलिया हुजूर की साहबजादी हजरत रुकैया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा, ये सख्त बीमार चल रही थी तो इनके ख्याल रखने की गरज से अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उस्मान को रोक दिया था कि आप नहीं जाएंगे, आप नहीं जाएंगे तो भी आप शरीक हैं इसी जंग में, आपको पूरा सवाब मिलेगा और गनीमत जो मिलेगी उसमें भी आपका हिस्सा रहेगा। इस तरीके से हुक्मन रोक दिया था। बाकी ये 313 सहाबा चले आगे। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हालात की तहकीक के लिए कुछ लोगों को आगे भेजा हुआ था। उन लोगों ने वहाँ जाकर जहाँ बदर की जगह है, बदर की जगह पर गए ये दो सहाबी और वहाँ जाकर हालात तहकीक करते, इसलिए कि वो रास्ता बदर होके पड़ता था। बदर एक छोटी सी बस्ती थी, आज भी छोटी सी बस्ती है। वहाँ कुएं पर गए तो कुएं पर पानी पीने के लिए गए हुए तो वहाँ दो औरतें आपस में झगड़ रही थी, ये बातें कर रही थी। एक मांग रही थी उसके पास पैसे कि मेरे पैसे तू कब से दे नहीं रही है, मेरे पैसे वापस कर दे। तो दूसरी उसे कह रही थी कि देख कभी दो दिन में मक्के का वो तिजारती काफिला यहाँ पहुँचने वाला है तो उनकी खिदमतें करके जो मजदूरी मुझे मिलेगी उसमें से तेरे पैसे दे दूँगी। तो पक्की बात है। ये दो सहाबी जो तहकीक के लिए गए हुए थे अपने ऊँट लेकर, इन्होंने वहाँ कुएँ पर पानी पीते हुए ये बातें सुनी और उससे उन्होंने अंदाज़ा लगा दिया कि यह काफिला दो दिन के अंदर पहुँचेगा। और इन्होंने जाकर अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इत्तला दी। लेकिन अबू सुफियान जो बड़ा समझदार आदमी था, अपने तिजारती काफ़िले के लिए वैसे ही सरदार नहीं बना, उसने काफ़िले को बदर आकर रुकना था लेकिन वो हर जगह तहकीक के साथ ही चलता था। जाते हुए इस काफ़िले को रोकने की कोशिश की गई थी वो बातें उसे भी पता चली थी, उसने आते हुए बड़े एहतियात के साथ आया था। काफिला कहीं दूर रोक कर बदर के पास अकेला ऊँट लेकर खुद पहुँचा अबू सुफियान और उसने वहाँ पर कुएँ के पास पानी पीते हुए एक शख्स से पूछा कि भाई यहाँ कोई आया हुआ था आज,
जब कोई नहीं आया तो याद करो कोई आया हुआ हो। कहाँ सुबह में दो आदमी आए थे अपना ऊँटों को लेकर पानी पिलाने के लिए, तो कहाँ बिठाए थे उन्होंने ऊँट? तो कहा उस कोने में ऊँट को बिठाए। अबू सुफियान वहाँ गए, वहाँ ऊँट की जो मैंगनियाँ पड़ी हुई थी उन मैंगनियों को हाथ में लिया और उसको तोड़ा, उसमें जो खजूर की गुठली निकली उसको देखकर उसने पहचान लिया कि ये यसरिब के यानी मदीने के ऊँट है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे काफले के रोकने की तलाश में है। वहीं से जाकर काफले का रुख और रास्ता बदल दिया। जो साहिली रास्ता समंदरी रास्ता पड़ता था उस रास्ते से इन्होंने अपने काफले को ले लिया और रास्ते में ही इन्होंने वहीं से एक आदमी को 20 मिसकाल सोना यानी बहुत बड़ी रकम देकर, जमजम गिफारी नाम का आदमी था, उसको पकड़ा और उसको कहा कि तू बहुत तेज रफ्तारी के साथ मक्के में जाकर ये खबर दे दे, और खबर देने के लिए तू क्या करेगा, अपने कान काट देगा, अपने कपड़े फाड़ देगा, अपने बालों को परागंदा कर देगा, इसी के लिए बहुत सारे रकम दी गई थी, और वहां जाकर तू लोगों को कहेगा कि अपने काफले की खबर लो, अपने माल की खबर लो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुम्हारे काफले को रोक दिया, उस पर हमला कर दिया। या अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बदर जाने की तैयारी कर रहे थे और वो जमजम बहुत तेजी के साथ मक्कतुल मुकर्रमा पहुंचा और उसने वहां जाकर लोगों को जमा किया और जमा करके उसने ऐलान किया। अब ये ऐलान होना था कि मक्के में तैयारियां शुरू हो गई, मक्कतुल मुकर्रमा में तैयारियां शुरू कर दी कि भाई अबू जहल ने वहां आवाज लगाई, अबू जहल ने वहां आवाज लगा दी कि अपने काफले को और अपने माल को बचा। मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम और उनके साथी जो हमारे काफले को रोकने के लिए आए, आज उनको जाकर ख़त्म कर दो ताकि दोबारा ऐसी कोई नौबत ना आए। अबू जहल ने दो दिन तक बहुत मेहनत की, जिन जिन लोगों ने हिम्मतें चुराई थी इस जंग में जाने से मक्के में, इन सब की जाकर पर्सनली विजिट की उसने, खसूसी मुलाकातें कर करके इन्हें समझाया कि तुम्हें चलना पड़ेगा, इनको गैरत दिलाई, इनको शर्म दिलाई कि तुम किस वजह से रुक रहे हो। कुछ लोग वहाँ रुके रुकने का कोशिश कर रहे थे, उमैया बिन खल्फ बड़ा सरदार था, उतबा था, शैबा था, ये बड़े बड़े सरदार अपने आप को छुपाना चाहते थे, उसकी तफसील है कि क्यों वो छुपाना चाहते थे। उसमें भी अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कुछ बातें जो उन्हें पहले से पता थी इसकी वजह से ये रुकना चाहते थे, लेकिन वक्त काफ़ी हो गया, अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह इस वाक़े की बकिया तफसील और इस आयत करीमा की तफसील जिसमें गज़वे बदर की तरफ यह इशारा किया गया है, अल्लाह ने चाहा इंशाल्लाह उसको अगले दर्स में बयान किया जाएगा। अल्लाह हमें सही समझ अमल की तौफीक नसीब फरमाए। सुभानअल्लाह व बिहम्दिही सुभानकल्लाहुम्मा।